नहा दोस्तों लेता हूँ, वीडियो को पूरा खाना देखना खा और लेता हूँ। देखिए भाई का इतना भाई 100 रुपए सारा उधार दे दे पैसा। यार। ये ले, इन्हें उठा और जा। कट आज से मैं तेरा बाप और तू मेरा बेटा। मम्मी पापा क्या हुआ? उम्मीद है भाई। क्या हुआ? मम्मी ये लो तुम्हारे लिए नई साड़ी। अरे पापा ये लो नई गाड़ी की चाबी। भाई इतना सारा पैसा ये इतने पैसे कहाँ से ला रहा है? है? पर बेटा तू इतने पैसे कहाँ से ला